हेलो मिस्टर संदीप, प्लीज पिक अप द कॉल। संदीप जी, आप जहां भी हैं कृपया अपना फ़ोन उठाइए। हेलो मिस्टर संदीप, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। आप जल्दी से अपना फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। कोई आपका बेसब्री से इंतजार कर रहा है आपसे बात करने के लिए। संदीप जी, प्लीज पिक अप द कॉल। आपकी चाहने वाला का कॉल आया है संदीप जी, कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए। कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं। मिस्टर संदीप, प्लीज पिक अप द कॉल।